नमस्कार, जय धन्वंतरी। मैं डॉक्टर सुचित्रा और स्वागत है आप सभी का। कहा जाता है कि झगड़े की जड़ हंसी और रोग की जड़ खांसी। खांसी, हाँ जी, वही खांसी जो आजकल हर घर में किसी न किसी को परेशान किए हुए है। जो हम इतने परेशान हो चुके हैं कि कफ सिरप लेने के बाद भी एंटीबायोटिक ले लेके परेशान हो चुके हैं, फिर भी खांसी है वो जाने का नाम नहीं ले रही है। तो चिंता मत कीजिए, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे उपायों के बारे में, कुछ ऐसे क्या ऐसे द्रव्य लें आप, क्या ऐसी औषध लें जिसकी वजह से आपकी खांसी है वो चुटकियों में दूर हो जाएगी। तो अभी थोड़ा हम डिटेल में थोड़ा बात करेंगे इसकी, तो वीडियो है वो थोड़ी लंबी हो जाएगी, तो इसके 2 या 3 पार्ट करने पड़ सकते हैं। तो कृपया आप वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि इसके सभी पार्ट का जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास आ जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करके सारे नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। तो बिना किसी देरी के आइए हम बात करते हैं हमारे आज के विषय के ऊपर। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जब खांसी होने वाली होती है तो किस तरह के सिम्टम हमें दिखाई देते हैं, किस तरह के लक्षण हमें लगते हैं। तो उसमें सबसे पहले रहता है कि गले में कुछ सूख की अनुभूति होना, अर्थात गले में कुछ ऐसे तुस सा, कुछ तासू जैसा कुछ अटका हुआ सा फील होना। और उसके बाद में क्या रहता है कि ऐसे गले में कंडू रहता है, खुजली रहती है गले में, इरिटेशन सी रहती है, इधर खिचखिच टाइप कुछ रहता है और गले में भोजन अटकने जैसी अनुभूति रहती है। ठीक है, तो आयुर्वेद के अकॉर्डिंग आचार्यों ने 5 तरह की जो है खांसी उसका वर्णन किया है, अर्थात उसको कास रोग के नाम से वर्णित किया है। तो उसमें 5 तरह में भेद बताए गए हैं, वातज, पित्तज, कफज, क्षयज, क्षतज, यानी 5 तरह की खांसी है। उसमें क्या क्या सिम्टम रहेंगे उनके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले बताया है वातज कास, जिसमें वात दोष की प्रधानता रहती है। तो उसमें हमें क्या लक्षण देखने को मिलते हैं, तो उसमें हमें देखने को मिलता है कि उरह, पार्श्व प्रदेश, वक्ष और जो हृदय प्रदेश है वहां पे वेदना रहेगी। ठीक है, और मुख में मलिनता रहेगी, मुख में ऐसे चिपका चिपका भारी भारी सा फील होएगा। और जो खांसी है वो है निरंतर उसका वेग आता है, सूखी खांसी आती है, बल वर्ण और जो ओज है उसका क्षय हो जाता है। कि मतलब अगर देखने वाले अगर बोले तो ऐसे बोलेंगे कुछ चेहरा बूझा बूझा सा दिख रहा है, चेहरे पे कांति नहीं है। तो ऐसा मतलब सूखी खांसी कई दिनों से आए जा रही है, तो उससे क्या है अंदर रुक्षता बढ़ जाती है शरीर में। तो उस वजह से ऐसा बल वर्ण ओज का क्षय हमें देखने को, स्वर का भी मतलब स्वर भेद हो जाता है, स्वर का क्षय हो जाता है, शोर तरोड़ जैसे टाइप यहाँ पे कुछ आवाज का फटा फटा सा होना, खांस खांस कर गला छिल जाता है, ऐसे ऐसी कुछ अनुभूति होना। और जो भोजन भोजन जीर्ण हो जाता है उसके बाद में इसका वेग बढ़ जाता है, यानी कि उसके बाद में खांसी ज़्यादा आती है। जैसे हमने खाना खा लिया तो खाना अंदर गया, उसके बाद में वह खाना पचेगा, तो जब खाना पच जाता है तो उसके बाद में खांसी है वो ज़्यादा आने लगती है, उसका वो ज़्यादा उसको वेग बढ़ जाता है। ठीक है, तो इसका मतलब आपको समझना चाहिए कि वात दोष की प्रधानता की वजह से आपको वातज खांसी हुई है, क्योंकि सूखी खांसी की वजह से खाना पचने के बाद में उसका जो वेग आ रहा है, इन सब ये उसके मेन लक्षण होते हैं कि हमें पता चल जाता है कि हाँ ये मतलब वातज खांसी की वजह से है। तो इस वाली खांसी में आपको क्या ट्रीटमेंट लेना है, आपको लेना है चंद्रामृत। पहला उपाय है कि चंद्रामृत रस लेना है 125 mg। ठीक है, लक्ष्मी विलास लेना है 125 mg और जो श्रृंग भस्म है वह 250 mg आपको लेनी है। ठीक, और दूसरा उपाय यह है कि आप चंद्रामृत रस 125 mg और लघु बसंत मालती रस 125 mg और सीतोपलादी चूर्ण है वो 2.5 ग्राम लेकर शहद के साथ उसको मिला के दिन में 2 बार ले सकते हैं खाना खाने के बाद में। और जो पहला उपाय था वह भी आप खाना खाने के बाद में दिन में 2 बार लीजिए। और इसके अलावा आप एलादी वटी या जो वासादी वटी रहती है उसको 3 टाइम दिन में चूस कर आपको 2-2 वटियां उसको खानी है। और सीतोपलादी चूर्ण 5 ग्राम लेना है, उसको शहद के साथ मिक्स करके उसको खाना है। और इसके बाद में आपको अगस्त्य हरित की रसायन आएगा, वह 1-1 चम्मच सुबह शाम की मात्रा में आपको लेना है। और वात काढ़े में आप कंटकारी गिलोय और जो कंटकारी गिलोय और जो मुलैठी रहती है जो यष्टि मधु होती है उसका क्वाथ आप ले सकते हैं। अगर आप मीठा डालना पसंद करते हैं तो आप उसमें मिश्री डाल लीजिए। तो क्योंकि यह वातज कास है, वात की वजह से होती है, शरीर में रुक्षता बढ़ जाती है, तो इसके लिए हमें अभ्यंतर कुछ स्निग्धता स्नेह है अपने को लेना पड़ेगा। तो उसके लिए हम सीधा स्नेह नहीं ले सकते, अगर डायरेक्ट लिया तो हमारी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। तो उसके लिए हमें जो औषधियों से सिद्ध घृत रहता है उसका यूज करना है। तो उसमें हमें त्रिउष्णादि घृत नाम से जो घृत आता है, आप बना भी सकते हैं काफ़ी सारी औषधियाँ डालकर।
पर आजकल बनाने वाला कोई काम करता है, लेकिन आपको यह बनाया हुआ कई कंपनियों का मिल जाएगा त्रिउष्णादि घृत। तो वह आपको 2-2 चम्मच, स्टार्टिंग में 2 दिन आपको 3 टाइम लेना है, फिर बाद में 2 दिन आपको 2-2 चम्मच लेना है, और इतने में तो आपकी खांसी सही हो जाएगी। तो इससे क्या थोड़ी अंदर स्निग्धता जाएगी। तो ज़्यादा क्या खांसने से जो उदर की जो अपने पेट की जो मसल्स रहती है उसमें भी दर्द होने लगता है, तो वह रुकता पड़ने की वजह से होता है। तो वो सब चीज़ें भी आपकी सही हो जाएगी। और इससे आगे की बात है, हम दूसरे दोस्तों की वजह से जो खांसियाँ हो रही है उनका क्या उपाय है, उसकी हम नेक्स्ट पार्ट में उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आप चैनल को प्लीज़, वीडियो को लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और सारे उसके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। और इसके जो दूसरे पार्ट है उसमें भी देखिए और पहचानिए कि आपको किस तरह की खांसी हुई है और उसमें आप कौन सा स्पेसिफिक ट्रीटमेंट लेंगे तो आपको बहुत सही, आपको मतलब उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। और मेरा आपको यहाँ पे बताने का मकसद किसी वैद्यकीय परामर्श को अवॉइड करना नहीं है। यह इसलिए आपको बताया जा रहा है ये सब, ताकि आपको ये पता चले कि हमें इस तरह के रोग में इस तरह का ट्रीटमेंट लेके हम सही हो सकते हैं। क्योंकि कफ सिर्फ ले लेके, एंटीबायोटिक ले लेके इतने परेशान हो जाते हैं, सोचते हैं ये खांसी तो जाएगी ही नहीं। और ज़्यादा खांसी रहने से आपको पता है टीबी जैसी बीमारियां आगे बढ़ सकती है। तो ट्रीटमेंट लेना जरूरी है। आप देखिए, वैसे किसी भी चिकित्सा से पहले आयुर्वेद में 11 तरह की परीक्षा की जाती है, 11 भाव की परीक्षा की जाती है, जो एक वैद्य ही कर सकता है। तो आप अपने नज़दीकी किसी वैद्य से परामर्श जरूर लें कि इनमें से आपके लिए सुटेबल कौन सा योग रहेगा। और या फिर वो वैद्य है वो अपने आपके बल के शरीर, अग्नि या काल वगैरह सब कुछ देखें, आपको कुछ अच्छे औषधीय योग है वो बताएंगे। और आप वैद्य के परामर्श अवश्य ले। वैद्य के परामर्श को अवॉइड करना मेरे बताने का मकसद बिल्कुल भी नहीं है। मेरा बताने का मतलब सिर्फ आपको जागरूक करना है कि ऐसे सिम्टम्स में ऐसे ऐसे ट्रीटमेंट हम लेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो अभी आगे की बात करते हैं हमारे दूसरे वीडियो के सेकंड पार्ट में। तो यहाँ इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय धन्वंतरी।